हेलो गाइस। आज मैं ना नो स्ट्रैप मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ करूँगी। सो मैंने ये फ़र का मंगाया हुआ है। समथिंग 85-86 का आया था। तो देखते हैं, मैंने एक वीडियो के थ्रू इसको यूज़ कर रही हूँ। मैंने पहले एक वीडियो देखी है यूट्यूब पर, तब मैं इसको यूज़ करूँगी। आई डोंट नो हाउ इट इज़ वर्क, सो लेट्स सी, कंटिन्यू विद मी। ओके, तो मैं थोड़ा सा वाटर लेती हूँ, क्योंकि मुझे बताया गया था कि थोड़ा सा वाटर से मतलब आप जब यूज़ करोगे तो नोज़ आपकी थोड़ी सी गीली होनी चाहिए। तो मैं थोड़ा सा वाटर यूज़ कर रही हूँ। फिर इसको लेते हैं। आई थिंक पता नहीं फटेगा सीधे से या नहीं। तो मेरा स्ट्रगल ख़त्म हो चुका है नाउ। वाह, देख सकते हो आप, ऐसा मुझे रिसीव हुआ है। और अब मैं इसको इधर से जो चिपकन है उधर से आपको लगाना है अपनी नोज़ पर। सो या गाइस, 15 मिनट हो चुके हैं, तो अब मैं इसको रिमूव करने वाली हूँ। आई थिंक 15 to 20 मिनट हो चुके हैं। ओके, सो जस्ट वेट। क्योंकि मुझे भी बहुत डर लग रहा है, फर्स्ट टाइम है ना, इसलिए तो मैं देख के करती हूँ ज़रा सा। ओह, लुक एट दिस गाइस, दिख रहा है आपको? इट इज़ वर्क। सो वर्थ इट है। आप चेक कर सकते, ट्राई कर सकते हो। ओके।